So hello friends, today I Sujal Chata Maker here to teach you how to make a bullet silencer on our bicycle. तो इसके लिए हमें चाहिए कि कोई भी एक ऐसी बोतल का फटा हुआ और एक टेप. तो लेट्स कम. तो पहले हमें थोड़ी सी टेप ऐसे लेनी होगी और उसको तोड़नी होगी और यहाँ पे लगाएंगे. प्लीज अब ऐसे कर देना है. अब ऐसे इसको थोड़ी सी टेप के साथ ले लेना है और एक और बारी. सो हमने अभी थोड़ी सी टेप लगा दिया इसके ऊपर. हमारे दोस्त लगा रहे हैं इन पे थोड़ी सी टेप और मैं इनकी हेल्प कर रहा हूँ. चलो अब हमारा सिलेंडर लग गया है तो हम इसको ट्राई करते हैं एक बार चला के. हम अपनी साइकिल देखिए बच भी रही है और आप देख सकते हैं और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया चल रही है हमारी साइकिल. ओके फ्रेंड्स, हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर जरूर करिए. कमेंट ऑल्सो एंड लाइक ऑल्सो.